डॉक्टर साहब कहना चाह कि ना मिली कि ना बड़ी दिक्कत है। आई क्या खिन डॉक्टर साहब। हाँ अरे की बताइयो हमारे को दोस्त के खांसी हो गले बड़ी 4-5 दिन से हो गले आ ठीके नहीं हो भाई। कौन खांसी हो गए जरे नहीं ठीक हो भाई? सूखा खांसी हो गले और सूखा खांसी है। हाँ तो 4 दिन में परेशान हो गया। बहुत ज्यादा परेशानी तो दवाई वाई ले लो कोई? नहीं बताओ है तो अलो तो मिले लगी। सुनला ध्यान से, वो जमकल खांसी ठीक हो जा है। कैसे? अंड के बंद, हाँ। कुकुर के लंड, हाँ। पीस के पी लो खा। ये कौन दवाई है हमारा? दवाई है तब।